हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको कॉफ़कॉल इलेक्सिर के बारे में बताऊंगा। ये एक सिरप है जो डॉक्टर्स हमें प्रिस्क्राइब करते होते हैं जब हमें बुखार हो या नज़ला हो या ज़ुकाम हुआ हो या हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में कोई प्रॉब्लम हुई हो, नेज़ल या साइनस के कंजेशन हो, रनी नोज़ हो या वाटरी आइज़ हो। इन सब में ये बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें पैरासीटामोल और दूसरे कुछ केमिकल्स मिलाकर इसे बनाया जाता है, जिसके वजह से ये जो हमारे गले में कभी दर्द हो या सिर में दर्द हो या बॉडी में पेन हो या हमारा नाक कंजस्टेड हो, तो ये इस्तेमाल करने से वो सारी प्रॉब्लम्स बआसानी दूर हो जाती हैं। एंड ये एक बहुत अच्छा सिरप है। ये एबॉट कंपनी का बनाया हुआ है। एबॉट एक बहुत अच्छी कंपनी है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू वेरी मच।